हेलो एवरीवन। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अगर आपको सर्दी या खांसी है तो आप कलर थेरेपी से इसे कैसे क्योर कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको चाहिए ब्राउन कलर स्केच पेन और अपने लेफ्ट हैंड की बैक साइड में इसे कहाँ लगाना है और फ्रंट साइड इसे कहाँ लगाना है मैं आपको लगा कर दिखा देती हूँ। तो अपनी फ्रंट साइड में आपको अपनी फर्स्ट 2 फिंगर्स को लेंगे, यहाँ ऊपर की तरफ किनारे लगाना है और इस तरफ, और बैक साइड में भी आपको लगाना है। देख सकते हैं मिडिल फिंगर के नेल के जस्ट नीचे, और यहाँ पर मिडिल में नहीं लगा के किनारे लगाना है। तो इसको आपको दिन में 6 से 8 घंटे लगाना है। जब तक आपको कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम रहती है तब तक आप इसको बेशक कंटिन्यू कर सकते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।